हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे एक नए वीडियो में। दोस्तों, आपको भी फेसबुक पर इस प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा है तो आज जिस भी स्टोरी पर क्लिक करते हो दोस्तों तो आपको उसका म्यूज़िक नहीं सुनाई देता है। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, फेसबुक ऐप से बाहर आना है। फेसबुक ऐप से बाहर आके दोस्तों आपको यहाँ पे प्ले स्टोर में जाना है। दोस्तों, प्ले स्टोर में बाद यहाँ पे सर्च बार पे आपको क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है फेसबुक। फेसबुक क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने किसी इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, आपके फेसबुक को अपडेट कर लेना है दोस्तों। चलिए मैं अपडेट कर लेता हूँ। आपका अपडेट होगा पहले से तो कोई बात नहीं। चलिए मेरा अपडेट नहीं है बट मैं अपडेट कर लेता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, फेसबुक को अपडेट कर लेने के बाद दोस्तों फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ से बैक आना है। यहाँ से बैक आने के बाद फिर दोस्तों आपको फेसबुक फिर से ओपन कर लेना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे 3 डॉट का ऑप्शन दिखेगा राइट साइड में दोस्तों, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करोगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। फिर आपको नीचे स्क्रॉल करना है दोस्तों। फिर यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन मिलेंगे बट आपको दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट, हेल्प एंड सपोर्ट पर क्लिक करना है दोस्तों। हेल्प सपोर्ट पर क्लिक करोगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों, हेल्प एंड सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे रिपोर्ट अ प्रॉब्लम का ऑप्शन आएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ पे इसकी फ़ोटो एंड रिपोर्ट प्रॉब्लम को उसको ओपन कर लेना है दोस्तों। इसको ओपन कर लेने के बाद इसको ओपन कर लेने के बाद फिर से आपको रिपोर्ट प्रॉब्लम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। फिर यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा दोस्तों। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पे फिर दोस्तों आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे करना क्या है आपको कि यहाँ पे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करोगे दोस्तों फिर आपको किस चीज़ में प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, तो आपको स्टोरी में प्रॉब्लम आ रहा है तो यहाँ पे सिंपली आपको स्टोरी वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टोरी ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों सिंपली यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे लिख देना है आपको हिंदी में, इंग्लिश में कि हेलो फेसबुक टीम, माय स्टोरी नॉट साउंड प्ले म्यूज़िक। तो फिर वहाँ पे आपको जो स्क्रीनशॉट आपने लिया था दोस्तों वहाँ पे उसको यहाँ अपलोड कर देना है। अपलोड कर लेने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, तो दोस्तों अपलोड करने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर एरो वाला ऑप्शन दिखेगा दोस्तों। यहाँ पर एरो वाला ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करोगे दोस्तों आपको कुछ थोड़ा वेट करना पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों, रिपोर्ट और प्रॉब्लम करने के बाद जो स्टोरी आपने भेजा है अब फेसबुक टीम को, वो 1 से 2 घंटे में आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा दोस्तों। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।